तो यार पूरे के पूरे 4 दिन बाद मैं कॉलोनी के अंदर आया हूँ और कॉलोनी का हाल देख के मैं एकदम खुश हो जाता हूँ क्योंकि मेरे भांजे ने 4 दिनों में सरिया कॉलोनी अच्छी कर दी। इतना छोटा भांजा कैसे कर सकता है आप लोग वो भी दिखाऊंगा मैं कैसे किया है मेरे भांजे ने। उससे पहले आप लोग को मैं दिखा देता हूँ सारी बर्ड्स कैसी हैं, तो आइए मेरे साथ दिखाते हैं बर्ड्स छोटा वाला कैसे हैं सारे। तो सबसे पहले मैं अपने कॉकटेल का बर्ड्स का हाल दिखाऊंगा। देखिए इन लोग का हाल कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए। मुझे थोड़ा सा दिक्कत लगती है क्योंकि इसकी आइज में थोड़ा सा दिक्कत है। तो अब मैं देखूंगा अपने बजीज को, आप लोग को दिखाऊंगा अपनी बजीज को। देखिए ये लोग बजीज अंडा अंडा नहीं दिए लेकिन इन लोग एकदम ठीक है, इन लोग को सॉफ्टवेयर खाना मिलता रहता है। अब देखोगे जावा का जावा देखिए कैसी है, इन लोगों ने भी अंडा नहीं दिया, एकदम ठीक है। तो अब फाइनली अपने बजीज को भी देख लेते हैं। इन लोग बजीज ने भी अंडा नहीं दिया, मटके अंदर घुस के बैठी हुई देखिए कितनी अच्छी लग रही है। तो चलिए आप लोग को लव बर्ड का दिखाऊं मैं थोड़ी दिन बाद, क्योंकि आप लोग को दिखाऊंगा कल वाली वीडियो में लव बर्ड्स का अपना।